السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر جو ہے وہ ہمارے ملک میں بنتا ہے اور آپریشن وہ باہر کے ملک میں جا کے کرتا ہے. پلمبر کام پاکستان میں سیکھتا ہے تو نلکے انگریزوں کے جا کے لگاتا ہے. پاکستان میں ہم لوگ سیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں اور کام جا کے باہر کرتے ہیں. اگر ہم نے اپنے ملک میں پڑھنا ہے تو وہ جو آپ نے سیکھا ہے اس کو کرنا بھی اپنے ملک میں ہے. واہ, تبھی تو پاکستان کا نام روشن ہوگا. بالکل ہوگا کہ نہیں؟ صحیح کہنا جفری, تو بندے بچے نو آنا ایتھے سکھدے نے تے باہر دے ملکاں جا کے کتے نو آندے نے. دیکھو ہیلو کیا بات ہے, گورا رنگ کالی شلوار قمیض اور گولڈن رنگ کی کوٹ. تو نے یہ پردہ اتار کے کیوں پہنا ہوا ہے؟ حضرات, میں بلاتا ہوں اپنے مہمان کو. سپر سٹار فیملی سے تعلق ان کا, خود بھی سپر سٹار, ان کا میاں بھی سپر سٹار. آپ کی تالی کے گونج میں تشریف لا رہی ہے ہیرا مانی. ویلکم ٹو افرا زفری شو, اور بہت شکریہ یہ کراچی سے اسپیشل ہمارے شو کے لیے آئی ہیں. تو آج کل کیا ایسا ہو رہا ہے کہ آپ کو لگے کہ آپ کا منہ اور بڑا ہونے والا ہے؟ میرا مطلب ہے کہ ماشاء اللہ سویٹ سی پیاری سی ہے. آج کل کیا کر رہی ہیں آپ؟ میں گھر کے کام کے علاوہ. گھر کے کام ہی تو چھوڑ دیے جو جب سے ہیروئن بنی ہوں. اچھا, ہیروئن بن گئی ہے اور ہیرو کو پتہ ہی نہیں؟ جو بھی ہیرو, دیکھو یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. اچھا آپ ہی نہ بتاؤ, وہ خود بھی دیکھ لیں گے. مانی بھائی وہ ایک سٹار ہیں ماشاءاللہ. آپ نے ان سے شادی اس چکر میں تو نہیں کی کہ آپ بھی سٹار بن جائیں, کیونکہ شادی کے بعد آپ سٹار بننا شروع ہوئی ہیں. کچھ تو بیچ میں ہوگا, شیئر کریں نا ہم سے, یہ بتائیں نا. اب بڑے مزے کی بات ہے, آپ کو پتہ میرے دو بیٹے ہیں ماشاءاللہ, ایک 10 سال کا ہے اور ایک 5 سال کا ہے. کیا؟ ہاں. کتنے بیٹے؟ دو بیٹے ہیں میرے. پہلا بیٹا کتنے سال کا ہے؟ 10 سال کا ہے. چاچا پڑھیاں لکھیاں کڑیاں, دو بیٹے ایک 10 سال دا تے پتہ ہی لگ رہا ہے. تہاڈے پنڈاں وچ تے ایک بچہ ہوندا ہے, واہ کتھے مر گیا. تو بھائی بات یوں ہے, بھائی اوئے ہوئے, وہ بھائی نہیں ہم سنگر ہیں ہمارے. میں جب 19 سال کی تھی تو میری شادی ہو گئی تھی. 19 سال کی عمر میں؟ ہاں. میں تو آپ ارینج میرج تھی یا لو میرج؟ نہیں, مانی کی میں بہت بڑی فین تھی اور ابھی بھی ہوں ماشاءاللہ. میں مانی کے پیچھے پڑ گئی تھی کہ مجھ سے شادی کر لو, اور میں نے اس کو کال کی تھی, میں نے اس کو ٹریپ کیا, اس کو دھمکایا. میں نے کہا میں تمہارے کپڑے بھی دھوؤں گی, تمہارے لیے کھانا بھی پکاؤں گی, تمہارے بچوں کی بھی تربیت کروں گی, اور میں ایک اچھی بیوی بنوں گی ماشاءاللہ. تو پھر اس نے بیچارے نے مجھ سے شادی کر لی, اور آج وہ پتہ نہیں پچھتا رہا ہے. ہاں, اسی سے پوچھے گا جب بلائے گا. نہیں نہیں نہیں, وہ ظاہر ہے ماشاءاللہ اتنی سویٹ سی آپ ہیں, تو وہ میرا بھائی خوش قسمت ہے کہ جس کو اتنی پیاری بیوی ملی. اور دوسری بات یہ کہ سنے مانی تو ایک منٹ میں لڑکی پٹا لیتا ہے. ہم نے سنا ہے کہ وہ انہوں نے فون کے پیکج کروائے ہوئے ہیں, جھٹ سے ایک دوسری کال پہ لڑکی کو پٹا لیتا. ہاں یہ تھا ویسے کہ جب میرا مانی سے تھا, کیا کہتے ہیں آپ لوگ کی زبان میں, چکر, تو میں جب فون پہ مانی, تو مانی بہت ساری لڑکیوں سے باتیں کرتا تھا. مانی بھائی کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ فون کی کیسنگ اتارتے تو 8-10 سمیں نیچے گرتی ہیں. بالکل صحیح بات ہے. تو پوچھتی نہیں ان سے؟ یہ اب نہیں ہوتا, اب تو یہ ہوگا تو میں تو پورا دھماکہ کر دوں گی. گھر کے باہر جو بجلی کا میٹر نہیں وہ چیک کرے, کیونکہ اس کے اوپر وہ موبائل رکھ کے آتا ہے جس میں 8-10 سم ہیں. 10 آنکھیں میری ماشاءاللہ. ہاں تو 10 آنکھوں میں وہ مجھے کبھی. اچھا آپ کی گھریلو لائف بہت پیاری چل رہی ہے, بہت اچھی. آپ کو لگتا ہے کہ مانی بھائی آپ کے ساتھ بہترین, ایک ہسبینڈ بھی اور ایک ایکٹر ہونے کے ناطے ہسبینڈ صحیح ہے؟ بہت اچھا ایکٹر. اچھا ہے ہسبینڈ؟ اچھا ہے مانی, ہسبینڈ بہت اچھا ہے. ایکٹر اچھا نہیں ہے؟ ایکٹر تو اچھا ہے ہی, جب بھی مشہور بھی ہے, لیکن ہسبینڈ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. کبھی گھر میں آپ ٹی وی دیکھتے, فلم دیکھتے, کبھی اس کے ساتھ بیٹھ کے کسی اور ایکٹر کی تعریف کی ہے کہ واو کیا اچھا لگ رہا ہے؟ ہاں جان کی کرتی ہوں, کیونکہ وہ بھی کرتا ہے. کبھی ایسے ہوا ہے کہ مانی بھائی گھر آئے ہو تو شرٹ کے کسی نہ کسی کونے پہ لپسٹک لگی ہو؟ اوئے نا نا, یہ وہ کوئی پرانی انڈین فلم تھوڑی چل رہی ہے. آپ بھی کراچی کے رہنے والے ہیں یا کسی اور؟ میں کراچی کی رہنے والی ہوں, ٹھیٹھ کراچی ہائٹ ہوں. اور مجھے آپ کو پتہ ہے مجھے پنجابی نہیں سمجھ آتی. اچھا جو آپ لوگ بول رہے ہیں نا, مجھے سر پہ سے کر کے گزر رہی ہے. تو پھر ہنسی کیوں جا رہی ہے, شو کو بنانے کے لیے؟ ہاں نا. اچھا آپ کو پنجابی واقعی نہیں آتی؟ آتی ہے, جیسے اتنی نہیں آتی جس طرح آپ لوگ, جیسے میں کہتا ہوں آپ بولیں.
ਕਿ ਓਏ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰਾ ਮੁਖੜਾ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ ਓਏ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰਾ ਮੁਖੜਾ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ ਓਏ ਜਦ ਤੱਕ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖਾਂ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਓ ਜਦ ਤੱਕ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖਾਂ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ Superman. Allah hai. Ha ha ha. Bhai ji tusi Superman nahi tusi sukke man ho. Main ko nahi main sahni hoti hogi na weight kam hai to. Main ur raha tha aasmanon pe zyada hawa aayi aur main Pakistan mein gir gaya. To Pakistan mein kya karte hain? A 6 mahine ho gaye ni bhookha maran de. Acha Superman aajkal aur kya kar rahe ho aap? Aur ki karna hai sohneya? ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਢੋਏ ਦੀ ਫੀ ਬੱਚਾ 250 ਰੁਪਈਆ ਦੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਫ੍ਰੀ ਅੱਛਾ ਆਪਕੋ ਕੈਸਾ ਸੁਪਰਮੈਨ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਮਾਰਟ ਹੈਂਡਸਮ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਸਮਾਰਟ ਹੈ ਇਹ ਆਪਨੇ ਕਦੀ ਮਟਨ ਖਾਇਆ ਮਟਨ ਕੀ ਚਾਂਪ ਹਾਂ ਉਸ ਜੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਈਟ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜੋ ਸੀਰੀਅਲ ਨੇ ਆਨ ਏਅਰ ਹੈ ਆਪਕੋ ਵੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕਾ ਅਗਰ ਚਾਂਸ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇਂਗੇ ਆਪ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਪਕਾ ਕੈਸਾ ਕਰਵਾਣਾ ਚਾਹੇਂਗੇ ਅਗਰ ਮਿਸਾਲ ਕੇ ਤੌਰ ਤੇ ਅਗਰ ਆਪ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੈ ਆਪ ਕਿਆ ਇਸਕੋ ਕਿਉਂ ਕਰੋ ਬਸ ਹੀਰੋ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਤ ਕਰੇਗਾ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਬੋਲੇ ਆਪਣੇ ਡਾਇਲੋਗ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਮਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਲੇਕਿਨ ਤੁਮਹਾਰੇ ਅੰਮਾ ਅੱਬਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਸੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੇ ਲਗਾ ਹੂੰ ਤੋ ਕਿਆ ਤੁਮ ਇਸ ਬਾਤ ਪੇ ਰਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਉੱਚੀ ਅੱਛਾ ਸੁਪਰਮੈਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਡਾਇਲੋਗ ਬੋਲ ਤੂੰ ਕਰਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਫਲੋਪ ਹੈ ਇਹ ਫਲੋਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅੱਛਾ ਰਿਲੈਕਸ ਅੱਗੇ ਬੜਾ ਸੁਪਰ ਹਿੱਟੇ ਹੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਅੰਦਰ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਔਰ ਮੋਟੀ ਕਰੇ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਹਮਜ਼ਾ ਵਾਸੀ ਜੈਸੀ ਤੋ ਆਪ ਐਕਟਰ ਬਣ ਸਕਦੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਲੇਕਿਨ ਥੋੜੀ ਔਰ ਕਨਸਟਿਪੇਟਡ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਲੇਕਿਨ ਥੋੜੀ ਔਰ ਹੁਣ ਫੇਫੜੇ ਬਾਹਰ ਕਰ ਲਾ ऐसा करते हैं मैम थोड़ा सा सीन को बना लेते हैं हाँ। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पर आए ठीक है आप ये एक हीरोइन है आप बैठी मैं तो डायरेक्टर हूँ नहीं आप हीरोइन भी साथ है ना आप बैठे अच्छा। आप बैठे ये हीरोइन है और हीरो सीढ़ियों से उड़ता हुआ आया है चल आ जरा आकर उनके साथ बैठेगा और प्यार मोहब्बत के डायलॉग बोलेगा जो मैम ने इधर तुझे कहा है सुपरमैन कैसे कमरे में आ गए पागल तो नहीं कि मेरे अम्मा अब्बा आ गए तो तुझे जूते लगाएंगे कोई ऐसी बात नहीं मैं खिड़की रास्ते आया हूँ और चीता नहीं मैं चले जाना you know चीत नहीं दरवाजे के नीचे से कदा चला जाऊँ और जी। सुनो सुनो तुम्हारे अब्बा अम्मा में तो घर नहीं घर में कौन आया कोई नहीं अब्बा कोई नहीं मुझे बड़ी तेज खिड़की के आगे से कोई शू करके गुजरा जाओ दूध लेकर आओ बाइक पे खड़ी भी जाओ जल्दी से दूध अच्छा मैं दूध लेके आता हूँ मुझे लगता है कोई लाल से कच्चे वाला आया है इधर क्या हो गया है मुझे लग रहा था ओहो अच्छा बात सुनो ये तुम किससे बातें कर रही हो वो ओए अपना ओ काका हेलो हेलो केला सुपरमैन है जेड़ा थले तपड़ी मार रहा है हां पकड़े गए ए सुपरमैन नहीं बहारों में फूलों में नजारों में ऐसा और मैं नहीं कह सकता शुक्र कर सुपरमैन इतनी बड़ी सुपरस्टार ने तुम्हारे साथ सीन किया है ओह क्या मतलब रात को बिल्ली उठा के ले गई थी यार मेरे पास सुन इसका मैं गुस्सा नहीं करूंगा क्यों नहीं करेगा ये कैसे आया है क्योंकि तू नीचे बैठा है चौकीदार है मुझे पता है ये ऊपर से उड़ के आया उड़ अच्छा, के सुपरमैन ने तो बूट कदली पाए तू तो उड़ना होता है यार रात को इसका जूता चूहा पहन के चला गया ना उतार उसका जूता मैं क्यों उतारूं भाई अच्छा उसने पहना उठो इधर से खाना खराब ये देखो उंगली से पट्टी खोल के तो चादर बना लिए सुपरमैन बनते ऊंचाई से डर लगता है इसको ये सुपरमैन बना हुआ है चलो अब
घर का काम करना है, मैं इससे कहा था सुबह के यार कमरे से चलो ले जाओ यार, मेरे मेहमान तंग हो रहे हैं। जाला उतारो चल के, चलो मेरे पैसे दे जड़े थे, मैं उठ के लेके तेरे अपनी कांड पीछे लेके आया हूं। तो दिया नहीं तेरे को 100 रुपया दिए नहीं है? कितने? 100। हूं 100 भी सुपरमैन काम करेगा। अबे भाई इसको ले जा बाहर। भाई ये देख ना, 100 रुपया दे रहा है, 200 रुपए की बात हुई है, तुम्हें पीछे उठा के ले आया हूँ, हल्का हल्का उड़ के लेकर आया हूँ, लाओ मेरा 200 रुपया दो। 200 क्यों दूँ? साथ तू नहीं उड़ के आया कौन? रास्ते में 3 दफा रुका है ये सुपरमैन। हाँ मैंने समझा डीजल डलवाने लगा है। ये चाय पी के फिर उड़ पड़ता। चलो इधर चलो, मुझे पैसे दो जल्दी करो, मेरा पैसा। जी हवा दिन हजरात कहीं मत जाएगा, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। मैं ये रोल करूं? अच्छा वैसे तो एक्टर हूँ, कोई सा भी रोल मिलता है तो उसको बड़ा दिल से करती हूँ, कोई भी कैरेक्टर हूँ, लेकिन क्योंकि मुझे अपनी शक्ल से बहुत प्यार है जो हर लड़की को होता है और हर इंसान को होता है, तो मैं ऐसा कुछ करना चाहती हूँ काम कि मेरी शक्ल खराब हो गई हो और फिर उस शक्ल को लेके मैंने सर्वाइव करना। वाह वाह वाह। हैंड्स अप सब सीधे हो जाएं। लो जी हो गए। क्यों मालिश करनी साड़ी तू? हैंड्स अप ही हैं, अब क्या करें हम? जिसके पास भी 1, 2 रुपए 5 रुपए है इसमें सब रख दो, अल्लाह ने तानू बड़ा देना जे। ओ भाई कौन है तू? मैं डाकू हूँ। ए डाकू है जी, छिले वाले बच्चे दी नैपियां खोंदा। बुड्ढे तुम्हें मैं गोली तो मार दूं नहीं, लेकिन 65 रुपए की गोली है, तू टंगेगा बंदा नहीं है। 4 घंटे घोड़े पे बैठ के डाका मारने गया है, है? तो उधर ही घूम ही जा रहा है। क्यों? वो घोड़े में बैठा हुआ था। मैं डाकू हूँ। अच्छा कसमे मैं डाकू जी। तो ये आजकल डाकू जो है वो शैशे में आ रहे हैं। डाकू जे भाई, मैं डाकू जे नहीं, यकीन ते है मेरा विजिटिंग कार्ड देख लो भाई। मैं डाकू जे भाई, जग्गा डाकू उर्फ सदीक बैंड वाले दा मुंडा। वो स्टार्ट वाला पढ़ो, जग्गा डाकू बस। जग्गा डाकू हां है की घोड़ा तो तुम्हारे पास है नहीं, ये वैसे लिखा हुआ है। डॉक्टर साहब इधर आए, हमारे मेहमान बैठे हुए हैं। ओ अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप? वो आपके पास 10 रुपए हैं? नहीं मेरे पास 10 रुपए। क्यों तुमसे हवा भराई उसने? नहीं वो मैंने ना 10 रुपए दे। वो मैंने ना अपने गन की किस्त देनी थी जी। गन मुझे दे जी। ये ले इधर बैठे हैं जी। जी हो। अच्छा माशाल्लाह, ये वो बेटा जो 10 साल का है। चाइना पहाड़ से लेके और पर ही निकल गया है। अच्छा मैं कह डाकू जो होता है ना, डाकू जी दिल का तो अच्छा ही होता है ना। वाह, तो अगर उसको सही काम मिल जाए हमारे मुल्क में, गुर्बत ना हो और ये चीजें ना हो और सब हुकुमरान सही तरह से चीजें डिस्ट्रीब्यूट करें, पैसे ना अकाउंट्स में रखें, तो कोई डाकू ना बने। तौबा करें कि गन छोड़ देनी है। अच्छा और इस शो में अब हम आपको रख लेते हैं, ये हर दिन आए करेंगे। ना मेरे बेटे ना। क्या कह रहे थे अभी उसके सर पे हाथ फेर के? ना मेरे बेटे ना। ये जगह मुझे भारी लग रही है। क्या उनसे वो ना ये गन ले ले, पता नहीं लग रहा हीरा कौन सी है और गन कौन सी है। जफरी ये 4 कप पास में रख के कहते हैं हम 5 भाई हैं। तो वो जहाँ से कप पकड़ते हैं उसका कहा नहीं कि हम 5 बहनें भी हैं। मैंने इनके घर में ना वो नाड़े पाड़ी पड़ी देखी तो मुझे कहती है ये मेरी कजन है, कराची से आई है। अच्छा मुझे एक बात बता, आखिर तू डाकू क्यों बना? डाकू मेरी गुर्बत की वजह तो बड़े हाय हाय हाय। डाकू जरूर बन गया लेकिन मैंने अभी तक इलेक्शन कोई नहीं लड़ा। ओए होए
सलाम। और उसकी उसकी कुल्फी वापस करो, किसने छीनी है? ये है वो लड़की जिसे मैं किडनैप करके ले गया हूँ। वो तो तेरे बादुआ उंडे ही आप। यहाँ तक लेके आया हूँ, वापसी का इसके पास किराया नहीं है। क्या मसला है, मुझे यहाँ पे क्यों बुलाया इसने? हाँ, पी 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 पी। अगर तूने गन पी ली है तो साइड पे रख दे। मैं आपके साथ शादी करूंगा तो हमारे छोटे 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 डाकू पैदा होंगे। मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। क्यों तोड़ दोगी? बकवास ना करो। ना तोड़ना मुझे, और ऐसा मिलना भी नहीं है। मुझे एक बात बता, इधर आओ। ये तुम्हें कहां से उठा के ले आया? ये है कौन? मुझे समझ नहीं आ रही। जफरी साहब, मैं एक मॉडल हूं, मुझे प्लीज बजा ले। ओए, तू एक मॉडल को उठा के लेके आया? हां, मैंने इसके साथ शादी करनी है। तेरी शादी का वो ही साहब ना, तूने इसको कहना कुंडी लगा के, तो इसने बाहर से लगा के निकल जाना है। थले आ जाए, खासी बोल। सुने आप, एक आप ही जो है एक मुझे दिलासे दे रही। हाँ, मेरे बेटा इधर आके। वरना इनके सेटअप से ना मुझे सुकून नहीं मिल रहा। क्या बुराई है इसमें? क्या बुराई है? मैंने नहीं करनी इससे शादी। तो तुम्हें कौन सा फवाद खान मिल जाएगा? फवाद खान ही जफरी खान तो है ना। अच्छा भाई, मैंने वैसे ही कहा। भाई भाई, मेरे अंदर कौन सा ऐसा मकनातीस है जो हर लड़की च्युइंगम की तरह तुझसे चिपकती है? भाई मेरी बात सुन, मुझे गोली ना मार। आज तेरी माँ है ना, यहाँ होने नहीं देगी। मेरी बात सुनो, तुम आप उनके पास जाओ। और मेरी बहू आ गई, आ जाओ। नहीं नहीं, कुछ कुछ नहीं, हम अच्छे लोग हैं, अच्छे लोग हैं, कोई बात नहीं। गन छोड़ो, तुम्हारी गन की वजह से ना आज वो लड़की तुमसे शादी के लिए तैयार नहीं हो रही। मॉम। हाँ मेरी बात बोलो। ये आपकी बहू है? हाँ। तो इसको जेवर भी डालना है, तो रोटी भी बनानी है वलीमे में, तो काफी खर्चा आना है। तो मैं दे दूंगी 3 लाख का चेक अपनी जान को। मुझे अभी दे के जाए ना। नहीं करते और बुरी बात है। नहीं नहीं, अभी जिद करूंगा तो मिलेगा ना, वरना ये शो खत्म हो जाएगा। आप चले जाओगे? मैंने आपके बेटे से शादी नहीं करनी। मैंने इसके साथ ही मोमोज। मुझे जफरी प्लीज संभाल। अच्छा बैठे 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 बैठे, आप बैठे, आप मेरी शादी करवा दो वरना। क्या हो रहा है घर में? मैं अभी उसका मियां जिंदा हूँ यहाँ पे। अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, है उसको तू खुद की मॉम कही जा रहा है? तो जब पापा है तब है। अब तुझे मॉम पड़ी है? अच्छा वैसा है वो। मैं इस बात के हल करता हूँ। मैम आप इससे शादी नहीं करना चाहती? अभी आप क्या बनना क्या चाहती हैं? मैं अभी काम करना चाहती हूँ। काम क्या? घर के काम करना चाहती हैं? नहीं नहीं, सफाई करना चाहती हैं? मैं टीवी पे काम करना चाहती हूँ। टीवी ठीक करना चाहती हैं आप? टीवी पे क्या काम करना चाहती? आप उसकी साइड ले रहे हैं ना? साइड नहीं, वो तो मैं चाहती हूँ, मैं कुछ बनूं। क्या बनना चाहती हो? सबसे अच्छा है कि बीवी बन जाओ। अभी भाई आपके पास इस सिचुएशन पे कोई गाना है जो आपको लगे कि ठा लगेगा इस सिचुएशन पे? अच्छा मेरे पास इस सिचुएशन पे गाना है। अच्छा। मैं तेरी दुश्मन दुश्मन तू मेरा, मैं नागिन तू सपेरा, मैं नागिन तू सपेरा, नाच बसंती नाच। मैं तेरी दुश्मन दुश्मन तू मेरा, मैं नागिन तू सपेरा, मैं नागिन तू सपेरा। मैं तितली हूँ फूलों से मैं
निकली हूँ? फूलों के ट्रक में से निकली है। इधर आ जा, आज क्या हुआ तुझे? तो मेरे से मुझे डांटा है ना, अब मैं इसको बताऊंगी। इसका ना हमारी मिसाई के साथ ना जफरी, एक्चुअली ये सात हमसाई है और ये तितली इसका नाम है। अभी इसकी उम्र मेरे ख्याल में 12-13 साल है। बालों की उम्र बता रहे थोड़ा सा ऐसे लग रहा है जैसे पानी वाली टैंकी के साथ ग्लास बांधा हुआ है। पानी वाली टैंकी के साथ ग्लास। हाँ देखो जरा ग्लास ही मेरी बेटी इतनी पेंसिल लग रही है। आज क्या हुआ कहते प्यार क्या तुझे समझ ही नहीं, बर्फ वाला सुआ मारो। फिर कहती है उई सुई चुभ गई है। फिर मेरी बिस्ती की नुदाती इसको, ये ना उसको ना बट्टे में ना रुक के लपेड़ के यूं फेंकता है। लेटर लेटर लपेट के रोड़ा, यू नो रोड़ा, वटा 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 स्मॉल पहाड़, स्मॉल और पहाड़ भी, यानी कि ये स्मॉल भी पत्थर पत्थर। हाय हाय, मैं पैसे लूट रही थी। लूट क्यों रही थी पैसे? तू क्यों पैसे लूट रही है? मैं बच्ची हूँ ना। बच्ची की कुछ लगती, आदमी वो हमें सख्त लगता है जो पैसे ऐसे फेंके हमारे हाथ में दे। हम इसलिए मेहनत करते हैं, बाजा बजाते हैं भाईजान। हाँ जी, 12 साल से बाजा बजा रहा हूँ। केड़ा तू चांद चलेगी। अल्लाह की रहमत से मैंने जहाँ बाजा बजाया जी, 3 दिन के बाद लड़की को तलाक। शादी पर बाजी बाजी बजाए टांगे ले आए, तू कुछ भी करे ये कभी नहीं होगा। ये होता है प्यार। इच्छाधारी नागिन बन जाती हूँ मेरी शादी भी। तुम ओ भाई मुझे बात सुन, अगर वो तू बारात पे बाजा बजा रहा, अगर वो पैसे बच्ची लूट रही, तुझे किस बात की टेंशन है? और अपने पैसे पकड़। हमें कौन पैसे देता है? लूटना ये शुरू कर देती है। मैं कहा जफरी की जिंदगी है नदी। अच्छा जी, जिथे दी दुकान है ना, दी दुकान दे सामने एक चाय वाली दुकान है। फिर इन्हें कभी आवाज दे के चाय तो नहीं मंगाई, इंज करता। अच्छा हीरा साहब, आपकी शादी पे कौन सा बाजा बजा था, ये देसी वाला या कोई इंग्लिश? मेरी शादी पे गाने बजे थे देसी, ये बैंड वो जो चौला दे वारी दे सांदा राजा मेरे बाबल दा प्यारा अमरी दे दिल दा सहारा नी वीर मेरा। बस भाई पकड़ा गया, ये डिफेंस में बजाता है। ये देसी काम है, वो तो एवं लगता रेछन जा रहे हैं डक डक डक। असल ये बाजा है जो हमारा कल्चर है, ये बजता है। कैसे? ओके, अबे मुंह से बजा। जहां भी मैं बाजा बजाने जाता हूँ रिश्तेदार आपस में लड़ते हैं और कुटन सानू लग पे। आपके बारे में मैंने ये सुना है कि आप कहते हो कि एडवांस भी रहने दो, हम बारात पे आ जाएंगे। क्या इतना ही सस्ता बाजा है ये? सस्ता बाजा नहीं, हम लोगों के घर में खुशियां बांटने जाते हैं जी। हम चाहते हैं कोई हमें पैसा दे या ना दे, हम लोगों के घर में ऐसे ही खुशियां बांटते रहते हैं। आप इनकी को लड़ाई सुनो, देखो वो बच्ची है उसको मारा क्यों इसने? मुझे मारा वो ना, गलत है ना? नहीं, ये पैसे क्यों उठाती है? हां तुम पैसे नहीं उठाओ, तुम दोफिया खाओ। वो आप उसको डांटो ना। अबे ठीक रहे हैं आप। मुझे लगता है तेरी मेमोरी ज्यादा, उसमें रिश्तेदारी इधर-उधर हुई हुई है। दिमाग के साथ फुफो कही जा रही है उसको। अच्छा क्या कहूं, फुफो तितली खाला खाला ठीक है। ओ खाला आप खाला, हीरा जी नाम है उनका। हीरा जी इसको डांटो। सुरैया खाला बोल दो मुझे। ए मामू का कर रहे हो, इतनी सी बच्ची को डांट रहे हो, तुमको शर्म नहीं आती है? अब हम इसकी सुरैया खाला हैं, तुमको इतना मारेंगे ना, धो धो के
बाहर फेंक देंगे, चल पैसे वापस आ, रे मन्ने के पता होवे ये रोती होवे, रे पैसे लूटा तो हमरे कहां मिल रहे रे। कराची में भी मन्ने बाजा बजाया, वहां भी लोगों ने कहा चौड़ा का बैरी। बाबू हम सुरैया खाला है, इतना पिटवाएंगे ना रंगी टाउन में कि कराची बोल जाओगे सब। अरे तन्ने पता नहीं मैं गोली मार से आया अब तू कुछ नहीं बोलेगी, तेरी वैसे उन्होंने कितना डांटा उसको। हाँ। अब तू भी ये पैसे वैसे ना लूटा कर, तू लड़की है, तू अभी बच्ची नहीं है। हाँ। चल तू अब घर जा, अब जल्दी से घर जाइए, हमारा जहाज उड़ जाएगा। नहीं पहले से को मुझे गाना सुनाए। अच्छा मेरी बात सुनो, इधर आओ। हाँ? इधर आ अपना हबीब भाई, आपके पास इनके लिए कोई गाना है कि सुन के ये निकल जाए यहाँ से? बिल्कुल है, सुनाए जल्दी सुनाए। मैं कराची से आई, मुझे पंजाबी नहीं आती, लेकिन इसके जुर्म में मुझे यहाँ तो ना खड़ा कर। नहीं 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 नहीं, एक्चुअली आप समझ नहीं रही। नहीं अब इतने भी मैंने पैसे नहीं लिए शो की, मैं इस कठेरे में आके खड़ी हो जाऊँ। एक्चुअली कोई ऐसी बात नहीं, ये हमारा एक सेगमेंट है। हाँ। आप आए। अच्छा सुने प्लीज, अगर आपको ये कटहरा खुला है, अगर आपको कटहरा खुला है, साथ दो तकिए लगा दूं। जी जाय साहब, ये कब मुझे दे दे? तकिए ला दें, ऐसे इत्थे की लेना है। मैम ये आप पढ़े, अफरा जफरी शो। जी ये अफरा जफरी शो की बुक है, आप इसके ऊपर हाथ रख के कसम खाए, मैं बोलता हूँ, मैं जो कहूंगी, मैं जो कहूंगी झूठ कहूंगी, झूठ कहूंगी। मैं जो कहूंगी झूठ कहूंगी, झूठ के सिवा, झूठ के सिवा कुछ नहीं कहूंगी, कुछ नहीं कहूंगी। थैंक यू वेरी मच सारा। यस सारा जी, मैम आपसे पहला सवाल है कि अगर मानी भाई अपना मोबाइल घर में छोड़ के चला जाए और आपको पता भी उसका पासवर्ड क्या है, क्या आप उसका मोबाइल चेक करेंगी? हां खोलूंगी। ऐसा मतलब है नहीं, इन्हें झूठ बोले। इतना एतमाद, शायद ये शो मेरी बीवी भी सुन ले, देख लो तुम भी। अच्छा आपको उसमें इतना एतमाद है या डर है कि वो लड़ेगा? नहीं मुझे नहीं डर, वैसे तो असल बात है कि मैं जरूर खोलूंगी। तो आप फिर नहीं कहे, फिर क्यों कह रही? हाँ। वो ताकि वो थोड़ा इंप्रेशन अच्छा पड़े ना लोग। सबकी बीवी है। अच्छा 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 अच्छा। फोन तो मैं जरूर खोलूंगी, और फोन में मैं तो नंबर भी चेक करती हूँ, जो नईम और अशफाक के नाम पे जो नंबर होते हैं वो ज्यादा नईम और। अच्छा आपसे अगला सवाल है कि अगर आपके फोन पे किसी लड़की का फोन आया कहे कि मैं मानी की दूसरी बीवी हूँ, तो क्या आप इसको मानेंगी या नहीं? नहीं मैं नहीं मानूंगी। और उसका क्या हाल करेंगी जो कहेगी मैं मानी की दूसरी बीवी हूँ, बल्कि वो कहेगी मैं मानी की फर्स्ट वाइफ हूँ, आप सेकंड हो? दिल मेरा ऐसे हलक में आगे वापस अंदर चला जाएगा। तो कोई झाड़ू वाड़ू उठाएंगी, कोई डंडा उठाएंगी? सबसे पहले उसको मारेंगी या मानी भाई को मारेंगी? मैं मानी को कॉल करूंगी कि इस तरह का कॉल आया था, तो क्या वजह है इस बात की? तो कहेगा ऐसा नहीं है, तो ऑब्वियसली ये तो मैं नहीं मानूंगी। हाँ नहीं मानेंगे, नहीं मानूंगी, ठीक है, लेकिन थोड़ा डर जाऊंगी। ठीक है बात है। आपने मानी भाई को प्रपोज किया, रातों को फोनों पे बातें की, मैसेज किए शादी के लिए। अच्छा। प्रपोज करने का आपको अफसोस है? हाँ। हमने सुना है कि आपस जुबैदा के टोटकों की वजह से आप इतनी खूबसूरत हैं। हाँ। मानी भाई की तीन अच्छाइयां बताएं। मानी की आंखें बहुत ही बुरी हैं।
और मानी असल में बहुत मोटा और अजीब सा हो गया। अच्छा। और आपको कैसा? मानी के बाल बिल्कुल नहीं गिर रहे। अच्छा, आप अपनी पांच खूबियां बताएं। ओ फसी होना। पांच खूबियां बताऊं अपनी? जी अपनी। मैं जल्दी सो के उठती हूँ और मैं अपनी मेट्स को बिल्कुल नहीं डांटती। मेरे हाथ तो दुनिया के खूबसूरत तरीन हाथ हैं और मेरे चेहरे से गोरे हैं। बाल बिल्कुल असली हैं, वैसे असली हैं, मैंने एक्सटेंशन नहीं लगाई हुई। और मेरी नाक जो है वो बिल्कुल तोते जैसी नहीं है। एक और, एक और, एक और, एक और, एक और। अच्छा, और मेरी हाइट ना मानी से छोटी है। अगर फिल्म स्टार मीरा की बड़ी बहन का आपको रोल मिले, क्या आप करेंगी? हाँ। और मैं ठीक करके रख दूंगी उसको उस फिल्म में। पाकिस्तान में इस टाइम कौन सी हीरोइन है जो आपको जरा अच्छी नहीं लगती? ये झूठ बोलना है ना मुझे? आप कटहरे में है। एक सेकंड, जो पाकिस्तान की कौन सी हीरोइन है जो आपको जरा अच्छी नहीं लगती? ऐसी कोई हीरोइन नहीं है, सभी अच्छी लगती। यानी कि सारी बुरी लगती है। दिमाग नहीं चलता मेरा, साफ फिरा गई। मैं आज फंस गई यार। अच्छा, पहली दफा मैं कहीं फंसी हूँ बाय द वे। अच्छा, मैं आपसे लास्ट सवाल। ओके। अगर आप किचन में जाएं, एक चावलों की प्लेट और उसके ऊपर से कुछ चीज गुजरे या बाल पड़ा हो या आपको लगे कि छिपकली पास से गुजरी है उसके, और खाने को कुछ ही रात के 3 बजे, क्या वो आप चावल खाएंगी? हाँ खा लूंगी। खाना ही पैना, छिपकली केड़ा पैना पैना होंगी आपस। हीरा साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया कि आप अपना इतना कीमती वक्त निकाल कर अफरा जफरी शो में आए। और आप बताएं कि आपको ये शो कैसा लगा? मुझे शो बहुत अच्छा लगा, और इसमें बेस्ट बात तो सुपरमैन थी कि उनके साथ मैं हीरोइन आ गई थी 2 मिनट के। लेकिन मेरे बेटों ने बड़ा खुश होना, क्योंकि वो बड़े फैन है सुपरमैन के, और उससे भी ज्यादा बेस्ट बात आप हैं। थैंक यू। तो जी खवातीनों हजरात, तो अब अफरा जफरी शो का टाइम खत्म होता है। अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा और हंसाते रहिएगा। चलते चलते पाकिस्तान जिंदाबाद। लेकिन जाते जाते एक छोटा सा गाना तो सुन ले। फैशन करके छड़िया देना हो छूड़ा, ऐसी झूठ नू गोली मार के रिच पंजाब दी बलिए जगा। छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, नी छड़ अंग्रेजी के महंगे ब्रांड पाके पतला लक मटकावे, कजल वाली तार दे नल हाय किल कर जावे, रोज पढ़दा ट्विटर ते मैं तेरिया सोनिया कविता, हेलो हाय छड़ के कुड़िए आ जा पाल या प्रीता, लवली लवली बुलिया बेचो मिठिया मिठिया बोलिया पो, छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, छड़ अंग्रेजी बीटा ते देसी ढोल ते ठुमकेला, नी छड़ अंग्रेजी।